Hi guys, so आज का वीडियो बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाला है, बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है एंड वन ऑफ अ काइंड होने वाला है बिकॉज दिस इज़ नॉट समथिंग आई यू नो ऑफन डू और आप देखोगे नहीं इस चैनल पे बिकॉज आज हम मिलने वाले हैं बहुत ही स्पेशल गेस्ट से और वो आपको अभी थोड़ी देर में पता चलने वाला है. बट डू यू सी दिस मेकअप, अभी वो ट्रेंड कर रहा है ना लाते मेकअप, ऑलमोस्ट सारा ब्राउनिश एंड न्यूडिश वैसा सा कुछ कलर. सो दिस इज़ व्हाट आई एम वेयरिंग लाइक मेकअप वाइज और मैंने ना लाइक ड्रेस में भी कुछ ऐसा लेपर्ड प्रिंट का ऐसा प्ले सूट है वो पहना हुआ है. सो आई फील कंफर्टेबल बिकॉज यू नो आज का तो यार जो मज़ा आएगा ना लाइक द गेस्ट दैट वी आर मीटिंग. सो वी आर एक्चुअली वेरी एक्साइटेड टू होस्ट देम. वी आर ट्रीटिंग देम फॉर अ लंच एंड इट्स गोना बी अमेजिंग. सो या ऑल्सो अगर मैं इन गेस्ट कपल के बारे में कुछ एक हिंट दूँ ना, सो दे आर लाइक पावर हाउस यू कैन से ऑफ टैलेंट एंड सो मैनी अदर थिंग्स. मतलब बहुत सारी चीज़ें मेंटेन करना डिफिकल्ट होता है, यू नो sometimes marriage also, but they are like you know doing business together, so it's just amazing and commendable. And since so long that they are together, both are co-founders, so it is going to be amazing. And since we are hosting them for a lunch sort of a meetings, it's going to be very fun chit chat aur bahut sari cheeze janne ko milenge. Humne mast gaadi saaf karwai hai abhi and you can see a beautiful bouquet piche rakha hua hai. So I mean I am very excited. What about you? Very much. Look at him. Oh God! इतनी तैयारियाँ हो रही हैं यहाँ पे. Spraying. सही है. Look who is here. Hello. Hello. Look. How are you? Good, good, good. Thank you. Hello. हम आपसे ज़्यादातर बॉम्बे में ही मिले हैं. आप welcome, welcome to Thank you so much. Thank you so much. Thank you. आपके शहर में. Hello. Hello. We meet again. How did you like the Jaipur so far? Of course. Oh, Jaipur is pink. A beautiful city. Yeah, कल मैं pink city में pink बन के घूम रही थी. And how was your event in the JCRC? Oh, it was very amazing. Okay. बड़े सारे startup निकल के आने वाले हैं जयपुर से, हमने at least कल देख के लगा. And how did you find the mall of Jaipur like overall? We keep visiting that and you know it was like almost 4-5 months before when we first spotted Mamaearth. Yes. Because yes, you know recently we have been doing this. Ki acha theek hai, whenever you spot any offline Mamaearth store, DM me. So I am like the one. मैंने कहा तुम लोग बैठो मैं खुद ही कर लूँ. Let's get the conversation started. Oh my god, I'm excited. Nothing for her, but no, but I didn't come with friends and like to enjoy my afternoon. Okay. जैसे आज हो रहा है. Okay. I was here for work for 2 hours. Okay. I came, I did the event, I went back. आज मैं इस जगह को enjoy करने वाली हूँ. Okay. आज बढ़िया से vibe sing करते हैं and I think Varun is already in love with this place so much. I love it. I love. बाहर फुल राजस्थानी सीन, अंदर दिस वाइब ऑफ बुक्स एंड लाइक लिटरेचर. फूड फॉर द सोल. यार बहुत सूदिंग है. And then drama. Nobody is talking about my channel. Oh. चक्कर का क्या हो रहा है? तुम चक्कर का क्या हो रहा है? अभी भाई लोग आपके 5 साल पूरे हो तो हमारे 5 साल पूरे हुए हैं. नया चैनल बना रहे हैं. आपको नया 5 साल की पार्टनरशिप. 5 साल हम लोग. We were so young. I remember. You know, हम लोग भी बहुत यंग था जो ब्रांड और बिजनेस एंड हम लोग बहुत अंडरस्टैंड कर रहे थे. इन फैक्ट वी यूज टू आस्क यू गाइस कि क्या चीज़ और करनी चाहिए. अभी भी वो काफ़ी कंटिन्यूस फीडबैक एंड वो कि व्हाट शुड वी डू मोर एंड यू नो प्रोवाइडेड विद द प्रोडक्ट्स एंड ऑल. Before I shoot the videos, I'm asked like, you know, kya feedback, is there anything? So there was like one lipstick which I did not like. Yes. I'm sure you must have gotten that feedback also. So humne, by the way, like, you know, feedback we corrected also. Everything was nice, but the packaging was Yes. Yeah. We take some of that feedback very seriously. Because shuru se hi, like, complete bunny is cheez pe hai ki humne pehle apni suni ki yaar hume products nahi mil rahe the babies ke liye and aur fir
we started because we were listening to ourselves as consumers. You guys have been a part. I mean, you have been a part of this entire journey, like last 5 years. Jaise grow. I have to sit like this. five. Yeah, and I think this. अभी तो बहुत कुछ करना है अभी तो जस्ट 5 साल हुआ है 5 and 6 ब्रांड्स आई हैव टू सिट लाइक दैट इट्स यू नो ये छोटी छोटी चीज़ें ना बहुत मैटर करती हैं हमारे लिए फॉर एग्जांपल यू नो काफ़ी लोगों के लिए ये एक ब्रांड आया तो हमारे लिए पार्टनरशिप्स मतलब हम लोग भी यू नो वी वर सो यंग एंड स्मॉल एंड वी हैव ग्रोन यू हैव ग्रोन सो मच ड्यूरिंग दिस टाइम एंड इट्स बीन अमेजिंग दिस वॉचिंग ईच अदर्स जर्नी राइट बीच में व्हेन यू गाइस गॉट वेडेड राइट और हम लोग वो पूरी चीज़ फॉलो करते हुए आ रहे हैं कि अच्छा नहीं इस महीने जो है वो नहीं बड़ा के लिए कुछ करना शी इज गोइंग टू हनीमून राइट मतलब छोटी छोटी पाँच चीज़ें जो है वो इतना क्लोज पार्ट ऑफ लाइफ बन जाती है एंड वी टेक योर फीडबैक वेरी सीरियसली ऑल आर कंज्यूमर फीडबैक्स इनफैक्ट अभी भी हमारे सारे एम्प्लॉयज वी आर 800 ऑफ अस नाउ एवरी वन कॉल्स 20 to 25 कंज्यूमर्स एवरी मंथ टू टेक फीडबैक बताइएगा ये क्या है जैसे ठीक है बीटरूट अनियन अभी तीन और अभी एक्चुअली ये भी चेक करेंगे हाँ वही ये चेक करेंगे कौन कौन से भी मामा प्रोडक्ट बना चुका है और कौन से भी मामा प्रोडक्ट बनाने ये क्या है ये कुल चटनी है साउथ इंडियन एक दाल होती है कुलद की दाल कुलद की दाल कितने सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो किचन डीआईवाईज होते हैं जो हम यूज करते हैं घर पे राइट उपटन पैक यू आर द फर्स्ट फ्यू वंस टू डू दैट यस यस सो वो जब अगर आप रोज यूज कर रहे हो बट आप क्योंकि घर पे खुद बनाना पड़ता है आप हफ्ते में एक बार यूज कर रहे हो हम आपको रेडी टू यूज फॉर्मेट हमें था कि बेबी के लिए नेचुरल प्रोडक्ट्स हो बट सेकंड जो बहुत बड़ी इनसाइड हमें दिखी थी ना कि यार लोग मोस्ट कंपनीज हैं यहाँ पे अपने इम्पोर्टेड प्रोडक्ट्स हैं इम्पोर्ट करके बेच रही हैं नोबडी वाज सीइंग कि यार इंडियंस का अपने कल्चरल न्यूएंसेस हैं ये अपने ये मेहंदियाँ लगाते हैं ये हल्दी उपटन के लेप लगाते हैं ये दही लगाते हैं बड़ी बालों में यस राइट ये हमारी यूनिक चीज़ है और कोई भी ना ये नहीं देख रहा था कि इनको देख के जो है प्रोडक्ट्स बनाए जाएंगे इंडिया के लिए इंडियंस के हिसाब से उनकी कल्चर को अंडरस्टैंड करके प्रोडक्ट्स बनाए हम बच्चों की टमी पे हींग और कोकोनट ऑयल लगाते हैं डाइजेशन के लिए छोटी छोटी चीज़ें जो है कोई हमें लगा कि यार लोग समझ नहीं रहे राइट और यू नो वो गाना भी है ना हम लोगों को समझ सको तो समझो दिल भर जाने थोड़ी है नादानी अपनी जितना होगी राइट और कभी नए पैकेट में बेचे तुमको चीज पुरानी गाजर शी स्लीप्स ड्रीम्स कई बार रात को 3 बजे ऐसे उठ जाते हैं कुछ नया आइडिया आता है इसको कि नहीं यार ये करना चाहिए आई वाज जस्ट गोइंग टू आस्क ओनली कि जब आप सोने जाते होगे तो मतलब पूरे टाइम ऐसे काम की बातें ये सब चलती रहती है नहीं यार हमने देखा नहीं हमारा इंस्टाग्राम हम बहुत फन करते हैं It's just, it's being real. It's being who you really are. We see you dancing every day. We see you doing fun challenges and all of that. So how do you manage? थोड़ा सा मतलब प्री कंसीव नोशन है कि एंटरप्रेन्योर्स है ना तो 24 घंटे बस काम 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 उनकी भी लाइफ होती है उनकी भी फैमिली होती है हमारे भी रिलेशनशिप्स होते हैं तो आई थिंक फॉर एग्जांपल पूरा दिन पैक्ड है मीटिंग के लिए ठीक है बैक टू बैक मीटिंग्स होती हैं बट आपको कहीं भी ना छुपके से 10 मिनट मिल गए क्योंकि एक मीटिंग जल्दी खत्म हो गई और दूसरी मीटिंग अभी शुरू होने में 5 मिनट है तो फॉर एग्जाम्पल लास्ट डांस थी हमने वो 5 मिनट में बनाई थी ऑफिस में वन टेक शॉट And it brings such a big smile to your faces. आप पूरा दिन happy, energetic रहते हो। तो हम लोग कुछ ऐसी छोटी-छोटी चीजों को बहुत important हैं। Office में भी हमारा वो होता है, flash mob होता है। तो रोज़ हम लोग dance करते हैं। Every Wednesday, yes. You feel so energetic after doing some of this. I don't think
लाइफ शुड वेट फॉर वर्क यार, राइट ना, दोनों चीज़ें साथ साथ चलती हैं, राइट, और चलनी भी चाहिए. एंड इनफैक्ट व्हाइल शी इज सेइंग कि यू नो पीपल फील ऑन द वर्क टू वर्क, उल्टा भी हमें फील होता है कि व्हेन वी पुट आउट दिस कंटेंट तो लोग कमेंट आते हैं, अरे काम भी कर ले, अरे काम तो करते रहते हैं 12 घंटे रोज काम कर रहे हैं जो रात को कर, बट then it is not like we will stop living, no? Yeah. We still want to have, enjoy our lives, we want to have fun with each other, with our kids, right? We want to take breaks, go out, explore new places. So, Instagram पे तो वही सब डालेंगे ना, जो सारा दिन बैठ के लैपटॉप पे प्रेजेंटेशन डालेंगे, काम करने के लिए डालेंगे. हमारा कैलेंडर इतना ब्लॉक होता है कि हम लोग डेट नाइट्स भी कैलेंडर में डालते हैं कि महीने में 2 से 3 डेट नाइट्स हमारे कैलेंडर में फ्राइडे रात को या सैटरडे रात को ब्लॉक होती है. हाउ कूल इज दैट? मैंने बोल ही तो रखा है तुम को भी किया क्या. नहीं बाय द वे फिर उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग भी हो जाती है, राइट, कि दिस फ्राइडे वी हैव अ डेट नाइट, राइट, सो यू आर लाइक लुकिंग फॉरवर्ड टू इट, क्या पहनना है, कैसे करना है, वेयर विल वी गो दिस टाइम, व्हाट विल वी डू. सो बेसिकली व्हाट हैपेंस विद अस कि ठीक है हर लाइक 2 से 3 महीने में कहीं ना कहीं जयपुर से बाहर निकल जाते हैं घूमने के लिए, वेदर नेशनल इंटरनेशनल ट्रिप वो चलती रहती है 5-10 दिन की, ठीक है. उसके बाद किसी ना किसी का बर्थडे है तो जो हमारा फ्रेंड सर्कल है उनसे मीटअप हो जाता है, सारी चीजें हो जाती है, मतलब है ये बात नहीं होगी कि इसने क्या किया उसने क्या किया, ये बात नहीं होगी घर पे आज ये हुआ वो हुआ, ये बात नहीं होगी यहाँ जाना है या वहाँ जाना है, बातें होंगी एक दूसरे के बारे में. इट विल बी अबाउट ईच अदर्स डिज़ायर्स, व्हाट आर यू फीलिंग, व्हाट आर यू अफ्रेड ऑफ, क्या चीज़ दिल में इच्छा है जो करनी है या होनी वाली, या क्या बिल्कुल अच्छा नहीं लगा लास्ट वीक, कुछ आपको परेशान कर रहा होता है अंदर ही अंदर, और आप बताते नहीं हो अपने पार्टनर को, तो फिर इस टाइम पे जब इतनी डीप कॉन्वर्सेशन हो रही होती है ना, कुछ वो ऐसी अंदर छुपी हुई चीज़ें जो आप भी नहीं रियलाइज करते निकल आती हैं, एंड इट जस्ट हेल्प्स यू नो ईच अदर बेटर, इट जस्ट हेल्प्स स्ट्रेंथन द बॉन्ड. बिकॉज़ हमने फॉर अ लॉन्ग टाइम रियलाइज किया कि मतलब व्हाइल वी वर स्पेंडिंग टाइम टुगेदर, राइट, लाइक ईदर गोइंग ऑन डेट्स या फ्रेंड्स, बट कॉन्वर्सेशंस जो है ना वो उतनी रिच और मीनिंगफुल नहीं. फिर हमने जब ये रियलाइज किया और हमने मैंने एक्सपीरियंस्ड लाइक ओनली अ 45 मिनट कॉन्वर्सेशन जो कि इमोशनली बहुत रिच थी. इनफैक्ट उसके बाद हमने देखा हम अपने पेरेंट्स के साथ भी जो है इंश्योर करते हैं दैट वी हैव लाइक दिस हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन मंथ हमारा, वेर यू आर टॉकिंग अबाउट ईच अदर्स, ईच अदर्स इमोशंस, रादर देन लिमिटिंग इट टू लाइक ये किया वो किया ये करा ये नहीं करा, अलग ही इट्स जस्ट स्ट्रेंथन्स या बहुत अमेजिंग स्ट्रेंथन करता है आपकी रिलेशनशिप. There's so much to learn. It is like I feel a relationship is like 2 individual growing. Yeah. You know. Together. Exactly. I mean, like ऐसा नहीं है कि किसी को forcefully किसी चीज़ मारनी है. Obviously that shouldn't be there. So. Okay. Idlis. Wow. Let's know what was the madness behind building the brand Mama Earth. I'm sure there have been so many challenges. I'm very sure because. You know, starting my own channel and you know sticking to it for this long years, I've seen so many highs and lows and all of that. So I'm sure your journey would be so different. So, kaisa raha tha abhi tak? I mean, I see Varun looking at you. Nahi, toh bhi bataoge abhi. Bahut interesting journey thi. I think hum logon ne jab shuru kiya tha, like you said, August our first son. We started because of him. Aur wo purpose itna strong tha na ki aap apne bachche ke liye kuch karna chahte ho. वो वहाँ से ग्रो आते हैं यार. इंडिया के बच्चे जो है खराब प्रोडक्ट्स डिजर्व नहीं करते, सर्टिफाइड नेचुरल सेफ प्रोडक्ट्स उनको मिलने चाहिए. तो जब भी मैं अगस्त्य की शक्ल देखती थी मुझे ऐसा लगता था जितनी मर्जी मुश्किल आ जाए ना गिव अप तो करना ऑप्शन ही नहीं है, तो यू हैव टू कीप गोइंग एंड इट वॉजंट ईजी. जब आप नया बिजनेस स्टार्ट करते हो आपको पता होगा आपके दिमाग में तो एक विजन होता है कि आप क्या करना चाहते हो, बट वो विजन दूसरे बंदे को ट्रांसलेट करना और वो भी वो देख पाए यूजुअली ऐसा होता नहीं, इट्स वेरी डिफिकल्ट, राइट. तो हमें भी मतलब काफ़ी टाइम लगा था अपने पार्टनर्स को कन्विंस करने के लिए, हमारी बात सुनो, हमें मौका दो, हमारे साथ एटलीस्ट बात तो करो, हमें टाइम तो दो अपना. कई बार हम लोग ट्रैवल करके जाते थे किसी से मिलने के लिए और वहाँ पहुँचते थे, आई मीन दिस वन स्पेसिफिक इंस्टेंस जहाँ
एंड बच्चे को पीछे छोड़ के जाना है तो यू हैव टू मेक अ लॉट ऑफ अरेंजमेंट्स, यू कॉलिंग योर पेरेंट्स, यू रिक्वेस्टिंग फॉर हेल्प. एक शहर से दूसरे शहर ट्रैवल करके गए, जब वहाँ पे पहुँचे तो पता चला ही इज नॉट देयर बिकॉज दैट गाय थॉट दैट ही हैज अनदर इंपॉर्टेंट मीटिंग एंड हमें बिना बताए ही डिडंट शो अप फॉर द मीटिंग. एंड ऐसे वाले इंस्टेंसेस भी हुए हैं तो बहुत अर्ली ऑन पता चल गया था कि आप बिजनेस करना है तो ईगो घर पर छोड़ के जाओ. बहुत लोगों को आपकी बात नहीं समझ में आएगी, रिजेक्शन इज गोइंग टू बी अ पार्ट ऑफ इट, बट उससे अगर रुक गए तो फिर तो कोई डिफरेंस नहीं क्रिएट कर पाओगे. घंटों रिसेप्शंस पे बैठे हैं कि मतलब हमें मिलना है और हमें मिलेगा, तो मतलब वो दिन देखे हैं. शुरू में तो पहले ऑलमोस्ट 6 महीने हमने जून से शुरू किया था फ्रेंड, और जनवरी में हमने फर्स्ट एम्प्लॉय हायर किया था, तो बस हम दो नहीं थे. I saw one of her interviews wherein she was like we were a team of 3, maybe just you two and maybe one more. And then you used to call and figure out ki acha okay kisi ko na owner se baat karni hai, so we were like acha kya karna hai aaj ke baad you take. Haan yes, jab maine start kiya tha to bhai knew ki main har ek cheez kar pati hu khud se. You should be like you know आपको सारी चीज़ें करनी है, शूट करने से लेके ऑडियो रिकॉर्ड करना, एडिट करना, पोस्ट करना, अदरवाइज मैं शुरू में हेल्प के लिए तो शायद मेरा इतना अच्छा बॉन्ड नहीं बनता उस चीज़ से. और ऐसा भी नहीं हुआ आप लोगों के पास कोई ज्यादा ऑप्शन थे ना, आपके पास ज्यादा ऑप्शन था ना हमारे पास कोई ऑप्शन था, कहां से आए सेशन ग्रो भी नहीं हुआ था. लाइक जयपुर में तो आज तक भी बहुत ज्यादा स्ट्रगल है, व्हेन यू लुक आउट फॉर एडिटर फॉर दैट मैटर नहीं आपको मिलेंगे. दे डोंट हैव एन अंडरस्टैंडिंग, या तो न्यूज चैनल एडिट कर रहे होंगे और फिर कुछ नहीं, देयर इज नथिंग इन बिटवीन. सो देयर वाज अ चैलेंज आल्सो. सो जब मेरे साथ भी ये चीजें हो सकती है देन आई एम वेरी श्योर कि हर बार ऐसा होता है. तुम लोग बातें बातें कर रहे थे, मैं तो each and every product. और अगर वो जैसे अब बड़े हो जाते हो तो फिर एक product के multiple batches आते हैं. Correct. Each and every batch I tested myself. जब तक मुझे surety नहीं होती कि ये batch में से मैंने random 3 pieces उठा के देखे हैं, quality बिल्कुल वही है जो benchmark product की थी, वो approval नहीं मिलता उसको sale के लिए. What makeup or this skincare products Ghazal have in her purse or bag? तो वो क्या निकलता है? Same मतलब इनके brand का निकलता है या कोई दूसरे brand का निकलता है, ये वाली बात है. अरे मेरे brands का निकलेगा यार. So वो दूसरे brand का निकल सकता है, right? Because we keep studying different products. Study तो करना ही पड़ेगा. Exactly. Look, there are so many new things which are coming, new formats. So वाला बड़ी problem होती है. For example, अगर मेरे को किसी और ब्रांड का कोई प्रोडक्ट पसंद है, जो प्रोडक्ट पसंद आ रहा है ना 3,500-6,500, हम लाइक ये इंडियन ऑडियंस नहीं, तो फिर देन आई यूज़ इट फॉर 2 to 3 weeks बिकॉज़ आई वांट टू नो कि क्या अच्छा लग रहा है मुझे, क्या ग्लाइड बेटर कर रहा है, क्या इंग्रेडिएंट्स डाले, ये किस वजह से, फिर वो मैं यूज़ कर करके उसकी रिवर्स इंजीनियरिंग टीम के साथ कर करके टू अंडरस्टैंड व्हाट इज इट दैट्स वर्किंग इन दिस प्रोडक्ट्स. This and then we launched it at affordable prices. That's what we did with Sunscreen Stay. No, moisture matte were also good, but yeah. Feather Light, it just very made long it. Lasting. Thank you. Awesome. It's more like a personal feedback. No, on that note, I think we're all set. Yeah. ठीक है. So. I mean, more than us, I'm sure आप लोगों ने enjoy किया होगा. Oh yeah! Our company, we love totally it. Love the company. Absolutely. Love the food. Thank you for bringing us to this place, and like, thank you for being such amazing hosts. And I mean, it was lovely. When the guests are like that. I mean,
हमने भी सीखी है बट आई थिंक इट वॉज द बेस्ट काइंड ऑफ लंच दैट वन कुड हैव इन जयपुर विद लाइक दिस डिलीशियस प्लेट विद अस थैंक्स सो या Shall we? Yes, yes, yes. All Super. Right. Wow. Okay. Awesome. So we are clapping for ourselves. Yes. Okay.